press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हेलो दोस्तों, ई नॉलेज चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं माइक्रोवेव की क्लीनिंग के बारे में। दोस्तों माइक्रोवेव हम यूज तो कर लेते हैं, लेकिन ज्यादातर जो लोग होते हैं उनको ये पता ही नहीं होता है कि माइक्रोवेव को प्रॉपरली क्लीन कैसे करना है। अगर आप माइक्रोवेव को प्रॉपर क्लीन नहीं करते हो तो उसके अंदर का जो पेंट होता है वो जल्दी खराब होना शुरू हो जाता है, जिससे उसकी लाइफ जो होती है माइक्रोवेव की कम हो जाती है और वो जल्दी खराब होना शुरू हो जाता है, जहाँ स्पार्किंग वगैरह देना शुरू कर देता है। तो ये क्लीनिंग जो होती है बहुत जरूरी होती है माइक्रोवेव के लिए। अगर आप दोस्तों डेली माइक्रोवेव यूज करते हो तो 15 दिन में कम से कम एक बार माइक्रोवेव को क्लीन जरूर करें। अगर आप कमर्शियल यूज कर रहे हो, कहीं शॉप पे वगैरह यूज कर रहे हो, तो इसको तकरीबन हफ्ते में एक बार माइक्रोवेव को क्लीन जरूर करें। सो नेक्स्ट दोस्तों हम जानते हैं कि माइक्रोवेव को क्लीन कैसे करते हैं। दोस्तों माइक्रोवेव क्लीन करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए एक नींबू। नींबू को मैंने काट के इसके अंदर रख दिया हुआ है, ऐसे ही हमने निचोड़ के इसके अंदर रख देना है और 1 गिलास पानी हमने डाल देना है इस बॉल के अंदर। तो हमने जैसे पानी बॉल के अंदर डाल दिया हुआ है तो इसको सीधा रखेंगे हम। अभी माइक्रोवेव के अंदर हमने कुछ नहीं रखा हुआ है, बिल्कुल खाली माइक्रोवेव है, तो इसको हमने रख दिया है इसके अंदर रखने के बाद दोस्तों हमने अगर कुछ माइक्रोवेव जो होते हैं जहां पे उन्होंने ड्यू डाइजेशन का बटन दिया हुआ होता है, जहां स्टीम का बटन दिया हुआ होता है, तो जिन माइक्रोवेव में ये जो फंक्शन दिए हुए है उनके लिए तो ठीक है, वो सीधा इस बटन को प्रेस करके तो माइक्रोवेव को क्लीन कर सकते हैं। अगर कुछ माइक्रोवेव ऐसे हैं जिनमें ड्यू डाइजेशन का बटन नहीं दिया हुआ है, उन लोगों ने क्या करना है, माइक्रोवेव का बटन प्रेस करना है, उसके बाद सिलेक्ट करना है और साथ में आपने 30 मिनट आपने ऐसे 30 मिनट दे देना है और इसको स्टार्ट का बटन दे देना है। दोस्तों 30 मिनट कंप्लीट होने के बाद हमने माइक्रोवेव को ऑफ कर देना है और उसके बाद हमने डोर को निकालना है और डोर को निकाल के देखिए अंदर आप यहाँ पे स्टीम बनी हुई है। तो ये जो स्टीम बनी हुई है, इसी स्टीम से ही हमने माइक्रोवेव को प्रॉपरली क्लीन करना है। तो अभी मैं ऐसे आपको साफ करके दिखा रहा हूं कि ऐसे हमने हल्का हल्का डिप करना है कपड़े को और सारा अंदर से जहां से भी आपको ऑयल लगा नजर आ रहा है वहां से आप इसको क्लीन सकते हो। आप चाहे तो दोस्तों ये जो ट्रे है इसको बाहर निकाल सकते हो, इस ट्रे को बाहर निकाल के तो ऐसे इसको प्रॉपरली क्लीन कर सकते हो। देखिए दोस्तों माइक्रोवेव प्रॉपरली क्लीन हो चुका हुआ है। मैं कैमरा नजदीक करके दिखा रहा हूं आपको, देखिए अंदर से माइक्रोवेव कितना अच्छी तरह से क्लीन हो चुका हुआ है। और इसके बाद हमने ऐसे ही ट्रे को इसके अंदर रख लेना है। दोस्तों आप इस ट्रे को भी धोकर इसके साथ अंदर रख सकते हो। तो अभी हमने इसको ऐसे इसके अंदर रख दिया हुआ है। दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो हमारी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को लाइक करें, ताकि मेरी आने वाली जो वीडियो है वो आप तक आसानी से पहुंच सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग।